एक रात कुत्ता अपने घर में चैन की नींद सो रहा होता है। अचानक खट आवाज आती है। बिल्ली चोर खिड़की तोड़ के अंदर घुस आती है, गोल्ड बिस्किट्स चुरा लेती है। कुत्ता घबरा के फोन उठाता है। थोड़ी देर बाद पुलिस बकरी एंट्री मारते हुए आती है, सर पे टोपी। बकरी, कहाँ है चोर? कुत्ता, वही तो। बकरी एकदम जंप करके बिल्ली को गर्दन से पकड़ लेती है। म्याऊ, मुझे छोड़ दो। बकरी हैंडकफ लगाती है और कुत्ता को कहती है, केस सॉल्व्ड, अब तुम चैन से सो सकते हो। फिर क्या, तुमने लाइक और सब्सक्राइब किया